आज हमने अनबॉक्सिंग कर दिया। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो क्या हाल। तो आज हमारे पास आए एक कीबोर्ड अनबॉक्सिंग के लिए। देख सकते हो मैंने ऊपर का पैकेजिंग खोल लिया इसका, तो देख सकते हो। तो चलिए, तो गाइस हम करने वाले अब इसकी अनबॉक्सिंग। तो देख सकते हो, तो यहाँ से काटेंगे इसको। ये चाकू भी आ चुका है हमारे लिए अनबॉक्सिंग के लिए। तो हम यहाँ से काटेंगे। इसमें देखते हैं किस टाइप का कीबोर्ड है। तो इसकी करने वाले हम अनबॉक्सिंग। तो ये खुल चुका है। तो अब देख सकते हो खुल चुका है हमारा बॉक्स इधर। देख सकते हो इसके अंदर है अभी चमचा का कीबोर्ड, ये देख सकते हो। तो देख सकते हो गाइस, ये हमारा कीबोर्ड है। तो देख सकते हो। तो इसकी अनबॉक्सिंग हो चुकी है। तो अब इसको निकालते हैं। ये देख सकते हो। तो देख सकते हो गाइस, ये चक्कू हमारा और ये बॉक्स हम। तो ये हम रख देते हैं यहाँ पर। और इसके अंदर कुछ नहीं गाइस, सिर्फ ये है प्रोटेक्टर है इसके नीचे का। तो इसमें हम ये वापस रख देते हैं और इसको नीचे रख देते हैं। तो देख सकते हो हमारा प्रीमियम क्वालिटी का कीबोर्ड। गाइस ये वायरलेस नहीं है, इसको इधर इसको OTG से कनेक्ट करना पड़ता है। इसका मैं फुल रिव्यू बना दूंगा, 1-2 दिन में आ जाएगा। तो इसमें हमारा नाम टाइप करते हैं, देखो। तो बेस्ट क्वालिटी है ये, लगभग 300-350 में आ जाएगा। हमारे पास था इसलिए आज हमने अनबॉक्सिंग कर दिया। और अगर आपको भी ऐसा बाय करना हो तो पिन कमेंट में एक मैसेज कर देना कीबोर्ड, तो मैं आपको DM कर दूंगा। और अगर इसका आपका पूरा कैसे चलाते हैं, कैसे कनेक्ट करते हैं OTG से, अगर ये भी देखना हो तो कमेंट कर देना, नेक्स्ट वीडियो इसकी बना दूंगा। तो ये देख सकते हो हमारा कीबोर्ड। चैनल पे न हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और ऐसे ही से नई नई अनबॉक्सिंग टिप्स लाता रहता हूँ, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो और शेयर करना ना भूलिए। तब तक के लिए बाय, और मिलते हैं इसी टेक धमाल के साथ न्यू वीडियो में।